वेलकम बैक टू माय चैनल, दिस इज़ डीजेस EQ। जी हाँ दोस्तों, तो आज हम देख रहे हैं यामाहा का AV रिसीवर, जिसका मॉडल नंबर जैसे आप वीडियो पे देख रहे हैं HTR6130। जी हाँ, ये एक 5.1 चैनल स्टीरियो एम्पलीफायर है एंड AV रिसीवर भी है विथ ओरिजिनल रिमोट। दैट्स द बेस्ट पार्ट, इसका ओरिजिनल रिमोट भी अवेलेबल है हमारे पास। तो बात की जाए इस AV रिसीवर के बारे में ओवरव्यू, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक डिटेल्ड रिव्यू का लिंक भी शेयर कर दूंगा, जिस पे क्लिक करके आप इसके सारे जो सेटिंग्स हैं, बटन्स एंड कनेक्टिविटी ऑप्शंस है, उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो डोंट वरी, वो सारी इन्फॉर्मेशन भी अवेलेबल होंगी। इसके अलावा ये एक छोटा सा साउंड टेस्ट वीडियो है। तो फिलहाल हमने इसके ऊपर जो है JBL के सैटेलाइट्स कनेक्ट किए हैं, 5 सैटेलाइट्स हैं एंड एक डेमो के लिए सोनी सबवूफर जो है वो अटैच किया हुआ है। तो आइए देखते हैं कैसा साउंड आउटपुट है इसका, एंड एक डेमो सॉन्ग जो है हम प्ले करके इस पर देखते हैं। तो अगर आप नोटिस करें कि क्लैरिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है इसकी, JBL के सैटेलाइट्स काफ़ी अच्छी तरह से मैच हो रहे हैं इस पर। सबवूफर को मैंने फ़िलहाल ऑफ रखा है, इसलिए आपको बेस नहीं सुनाई दे रहा होगा, बट जैसे मैं एक्टिवेट करूँगा तो उसका भी एक अंदाज़ा आपको आ जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, तो कैसा लगा आपको ये डेमो वीडियो? कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारे चैनल पर, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशंस और अपडेट्स मिलते रहें। लाइक और शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, ताकि ये डेमोज़ और वीडियो इन्फॉर्मेशन या जो रिव्यूज़ हैं हमारे, वो उन तक पहुंच सके, जिनके पास ये सिस्टम्स हैं बट उनकी कनेक्टिविटी और सेटिंग्स के बारे में ज़्यादा जानकारी अवेलेबल नहीं है। तो अगली वीडियो लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये डिटेल्स मिल जाएंगी, जिसमें आपको सारे जो सेटिंग्स और फीचर्स, कनेक्टिविटी हैं इसके, थोड़ा सा एक अलग सा कनेक्टिविटी सेटअप इसमें दिया हुआ है, वो मैं एक्सप्लेन करके आपको बताऊंगा। एंड डेफिनेटली अगर आप इस सिस्टम में इंटरेस्टेड हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग डीजेस EQ।